अगर आप भी अपनी मॉम से मार खाकर अपने पुराने दिन को याद करना चाहते हो तो इस बनने वाली चीज को अपनी मॉम को जरूर गिफ्ट करें। तो सबसे पहले हमें इस तरह की लंबी वाली एक ब्रेड लेनी है और इसे काटकर इसे थोड़ा खोखला कर लें। अब एपॉक्सी को दोनों साइड पर लगाकर इसे अच्छी तरह से फैला लें ताकि एक साफ सुथरा पॉकेट बन सके। अब इसे सुखाने के लिए इसमें पिन लगाएं और इसे खोलने और बंद करने के लिए इसमें डोर कब्जा लगाकर स्क्रू की मदद से टाइट कर लें। अब बस इसे सजाना बाकी रह गया है। लेकिन आगे देखने से पहले आपने अपनी मॉम को आखिरी बार क्या गिफ्ट किया है हमें कमेंट में जरूर बताना। और अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब जरूर करें। इसके बाद लास्ट में दोस्तों इसे अट्रैक्टिव बनाने के लिए इसमें ग्लिटर और कुछ अच्छे वाले मोती लगा दें। और ये लो जी, फाइनली अब मॉम से मार खाने के लिए ये प्रोडक्ट बनकर तैयार है।